चलिए हम लोग निकलते हैं। ब्लॉक से अब निकलते हैं। और हाँ हाँ 200। घर चलते हैं। ब्लॉक से निकल गए हैं। अब मैं आपको दिखाऊंगा सिंगल जो रोड है उसमें हम लोग निकल रहे हैं। जो पुराना वाला रोड है जो पहाड़ पे था इससे भी जाया जाता था, इसी रोड से हम लोग निकल रहे हैं। इसका देखिएगा, इसमें जो होगा ना, इसका जो होगा देखिएगा और ट्रैफिक बहुत ज़्यादा हो गई है। इसमें था कि हम लोग साइड करके चलते भट्ठा देखने को बहुत मिल जाएगा। पर ईटा होता है ना, तो ईटा वाला जो ईटा वाला जो मेकिंग होता है वो आपको बहुत ज़्यादा देखने को मिल जाएगा। और इसमें दोनों तरफ आपको गाँव देखने को मिलेगा। इसी भीड़ को खत्म करने के लिए सरकार ने 4 लाइन बनाया। गाँव से हटकर 4 लाइन को बनाया जाता है कि जो भीड़ भाड़ हो ढेरना हो। तो इसमें आपको दोनों साइड आपको एनी टाइम गाँव मिल जाएगा। दोनों साइड आपको गाँव देखने को मिलेगा। देखिए ये इसको भी NH बोलते हैं। इस समय 18 मिनट का रिकॉर्ड हुआ था। उसमें फोन आ गया था। फोन से क्या हुआ था कि 6 मिनट के बाद वो वीडियो काला हो गया था। यही होता है, इसमें मेहनत बहुत ज़्यादा होता है। गाड़ी भी चला रहे हैं, बोल भी रहे हैं, देख भी रहे हैं, तो डायरेक्टर को भी देखना होता है। यही इसमें बहुत दिक्कत होता है। आराम से चलना होता है। सिंगल रोड में तो और दिक्कत होता है। 4 लाइन में तो आप चल भी सकते हैं, सिंगल में तो बहुत दिक्कत होता है। दवाई पार करते हैं। कि आप अपना साइड नहीं छोड़िएगा तो आपको दिक्कत नहीं होगी। आपका साइड ही कुछ खराब हो जाए सब कुछ सही नहीं जा सकता है। तो कहा जाता है कितने स्टेप में चलिएगा तो बनाने के लिए रहता है तो हाँ, उसमें आप अपना साइड मुझे इतना है कि आप अपना साइड में धर के चलिएगा तो आपको ओवरटेकिंग नहीं लगता है। बहुत जल्दीबाजी होता है, बहुत ज़्यादा।
धूल बहुत है, बहुत ज़्यादा धूल। आपको बोले ना बिल्कुल गाँव एनी टाइम देखने को मिलेगा। एनी टाइम आपको गाँव देखने को मिलेगा, एकदम दोनों साइड गाँव। और इसमें तो चलाना आपके लिए हमारे लिए सबके लिए ब्रेकफास्ट होता है, उसके लिए तो नहीं। रोड का हालत देखिए, सभी चीज़ महंगा हो गया। रोड देखिए, रोड देखिए बिहार सरकार सरकार के रोड पर भी ध्यान देना चाहिए। पेट्रोल जब इतना महंगा है, हमारे देश से ही नेपाल और भूटान पेट्रोल कीमता है, वहाँ पेट्रोल सस्ता है और यहाँ पर पेट्रोल हम लोग का महंगा है। तो सरकार को एक नज़र रोड पर भी ध्यान देना चाहिए। गाँव गाँव के आसपास रहेगा तो पानी जमा होगा, शायद यहाँ पानी का प्रॉब्लम होगा, नाला का। जो अभी सम्राट चौधरी काम कर रहा है वो काम हमें बहुत पसंद लगा। तो जो गांव में देखिएगा ना, तो गांव में पानी गिरने का बहुत समस्या है। तो इसको क्या कर रहा है कि जो सरकारी ज़मीन है उसको तोड़कर नाला बनाया जा रहा है। चलिए एक काम तो ठीक है, बिहार सरकार को खर्च किया जा रहा है। चलाने में मन चला डर लगता है। इस रोड में मैं कभी भी इस रोड में गाड़ी लेके नहीं आता हूँ। इस रोड में इसलिए नहीं आता हूँ कि मुझे दिक्कत होता है चलाने में। चलते रहते हैं, आराम से चलते रहते। इसमें है कि बार बार गियर चेंज करना पड़ेगा, एक्सीलेटर लेना पड़ेगा, एक्सीलेटर से चलता कम बेस करना पड़ेगा। उसमें कि एक स्पीड में मेनटेन एक गियर में चलते रहें। इसमें आपको सर्विस पर ध्यान देना होगा, दाएँ बाएँ इसमें कि आपको एक ही साइड से चलना है। दोनों अभी हम लोग आए थे चीज कटवा रहे थे, हो गया अगले दिन जो होगा कि देखा जाएगा। हम लोग के यहाँ फैक्ट्री बन रहा है, तो उसी से देखकर हम लोग लोग जहाँ से भी देख रहे हैं कमेंट करके बताइएगा और चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। मैं पहला बार में लाइक कर रहा हूँ, एक तो मैं 2 लाइन करके और मैं सिंगल लाइन कर रहा हूँ। बट पहले इसी से बस यार पटना से बाहर तो जाया जाता था, बट सरकार ने देखते हुए इसको क्या किया, उधर 4 लाइन बनाया जो बहुत अच्छा किया सरकार ने। इस सरकार में विकास हुआ है मैं मानता हूँ, बट नीतीश कुमार है तब। यदि नीतीश कुमार बिहार में नहीं रहे तो विकास नहीं होगा। इस सरकार में नहीं विकास होगा, जितना नीतीश कुमार के सरकार में रोडों का विकास हुआ बहुत ज़्यादा है। मानता हूँ कि केंद्र में बीजेपी सरकार है, बल्कि यहाँ पर रोडों को लेकर हुआ नीतीश कुमार के रहते हैं। चलिए हम लोग आ गए हैं सबका को स्कूल खुला काफ़ी विद्यार्थी भारत गैस का काफ़ी विद्यार्थी नर्सरी से लेकर 11th तक।
मैं इसके बारे में पूछता हूँ यहाँ पर।